counting these ancient words, this ancient language, dating back 2,500 years to the time of the Buddha, and then translate it into English, into a language that is familiar for most of us. That can be understood by many, many people. Ancient language no longer spoken, but because all of us practicing this way use the Pali language alongside our own language, even people from different countries who might not have any other common language. Recognize Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammasambuddhassa. It carries a meaning for all of us. For most of us, we've had to acquire an appreciation of these words. It's not something that most of us grew up with. It may seem very strange, rather artificial, to be doing these ceremonies, chanting in a language, an ancient language. And yet over time it takes on a particular meaning, a particular significance for us. As we practice and as these ideas, these concepts take root in our hearts, to respect, honor, revere, and find enormous benefit through those concepts, these teachings, this truth that is being pointed to, little by little our sense of reverence deepens and grows. Encouragement is always to come back to the present, to abide in present moment awareness. And so this morning we could notice a sense of concern when the sound system stopped working, the electricity failed. I shouldn't worry about that, I shouldn't mind about that. If I was practicing properly, it wouldn't be a problem. We might think that, or we might think, well, this is a real problem. This is terrible. Something has gone very badly wrong with the day. Things haven't worked out the way we planned, the way we expected. And when we're mindful, we can be aware of that. We can observe our reaction, our response, our concern. Us sitting here, it isn't a problem at all, because we have a chance to listen, we have a chance to reflect together,
just resting, listening, attending with the heart. We may feel unhappy that we're not going to be able to listen again, not going to be able to play it back in case we nodded off in the middle, missed a bit. But my sense is that each one of us will hear what we need to hear, what can nourish us right now. There's no need to remember everything. So these chants that we do, particularly what we did this morning, point very directly to our experience as human beings and to our capacity for liberation. It can sound a little bit depressing. All of us are bound by dukkha, obstructed by dukkha. All of us have this difficulty, this concern that we're very much at the mercy of our desires, our longings, our reactivity to things. Always reaching out, grabbing hold of what we think is going to be satisfying and pleasing to us. Afraid of losing it. Afraid of difficulty, of pain, separation from what we love, being with what we don't love, not getting what we want. It's these things that cause us suffering, that cause us this sense of being trapped, held prisoner just by our desires and longings. Our investment in those things, our struggle with those things, keep everything just the way we would like it. The body, the mind, conditions around us. And of course, life is not like that. We can't hold on to these things. Change is inevitable. When we really apply ourselves to this way of practice, when we really look into our lives, contemplate our lives in the way that the Buddha encourages us, we find that there is a way to liberate the heart. Attentively, we follow the pathway of that blessed one.
of our mindfulness and strength. May then the cultivation of this practice lead us to the end of every kind of suffering. So over these days we've been cultivating this practice, each one of us as best we can, beginning from where we are, listening to the teachings, picking up what's relevant to us, what we can recognize as being applicable to our particular current concern or difficulty, and seeing how it works in practice. Learning how to establish ourselves in mindfulness. How to bring our awareness to the present moment, to what's happening right now, rather than always either clinging to the past, something we've enjoyed in the past, something in the way that we think it should be according to our experience in the past, or grasping onto some future pleasure, happiness. Little by little, we recondition our minds, letting go, no longer following these habits, seeking satisfaction in the past, seeking satisfaction in the future, seeking satisfaction through getting away from what's happening here and now. And instead, we learn how to rest in the present, how to rest in Dhamma. In some ways, it's just a very small shift. Small shift in our focus. In other ways, it's vast. Taking refuge in the present moment, rather than in some future happiness or some past happiness. Finding peace and satisfaction here, now, with things just as they are. Establishing a basis, a stepping off point for what we call right action, right speech, right action. Rather than simply reacting through our fear, or desire, or aversion. Right speech, right action, right thought arise from a place of non-aversion, non-ill will, non-greed. A place of inner quiet.
we can experience when there's a moment of letting go. Letting go of that desire for things to be otherwise. If we're struggling with something, some obsessive thought or worry or concern, this may not be such an easy thing to do. Sounds very simple, but our habit of clinging can be very, very strong. And this is where strategies or skillful means can be helpful. Shifting the focus from the obsessive thinking, perhaps shifting the focus to the body. Using the breath as a focus to calm and settle. Relaxing the face, a soft face practice. Or simply recognizing this is unpleasant. Contemplating unpleasant feeling. Rather than trying to manipulate or control or get away from it. We have the capacity to contemplate, to be with it. Stay with it and notice how it changes. Every morning we chant, Vedana Anicca. Feeling is impermanent. Just like form, just like perception, mental formations and sense consciousness. They're all changing. They're not fixed and solid. So we're back on the air again. So this is a very, very important contemplation for us, because when we're caught in some kind of unpleasant state, whether it's a dissatisfaction with how things are or whatever it might be, the automatic reaction is to try to change it, try to get rid of it. And yet when we contemplate in this way, we see that this really isn't necessary. It's a pointless struggle. Little by little, our taste, our appreciation of Dhamma, of living in Dhamma, present moment, changes and deepens as it becomes more of a habit, habitual abiding in Dhamma. Habit of Dhamma sounds rather fixed, but when we consider that Dhamma, unfolding of Dhamma, is an extremely dynamic, fluid process happening throughout our lives, it's more like a kind of balancing, staying present, staying with things as they are. Noticing how things change. So
So we cultivate the awareness, that capacity each one of us has to see things clearly, see things as they are in the present. Not with the sense of me having to change and manage my life, me having to get rid of my anger or my frustration or my confusion, little by little changing our way of thinking of these things, depersonalizing them, disempowering them to a great degree, rather than this is my anger that I have to get rid of, or my fear, it's a big problem, or my confusion that I've got to sort out. Just seeing there is fear. This is what fear feels like. This is what confusion or anger feel like. So we learn how to observe these things, how to notice these things as they arise in consciousness, how to notice these things as they shift and change. And how to make peace, how to be satisfied with things just the way they are. This is how it is right now. Sit quietly together, simply watching, noticing, enjoying the sense of quietly being here, breathing, aware. And if there are thoughts that pull us into the future or into the past, we recognize those. Just bring the awareness back to this moment, to this breath, this body as it is right now.
आज सुबह के सत्र का अनुवाद है। आचार्य ने कहा कि हमने दिन की शुरुआत की है प्राचीन शब्दों की धर्म वंदना के साथ। हमने पाली में चैंटिंग की थी, एक ऐसी भाषा जो 2500 साल पुरानी है और ये शब्द भी 2500 सालों से चले आ रहे हैं, जिनका हमने इंग्लिश अनुवाद में भी चैंटिंग की, वंदना की। तो आचार्य ने कहा कि ये शब्द, भले ये भाषा किसी के साथ परिचित होगी नहीं होगी, फिर भी ये शब्द बहुत लोगों के लिए जाने पहचाने हैं जो धर्म के मार्ग पर चल रहे हैं, भगवान बुद्ध के मार्ग पर चल रहे हैं। उनकी भले ही जो मूल भाषा है वो पाली ना हो, फिर भी उनका इन शब्दों के साथ परिचय है। जैसे नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धो, ये शब्द बहुत से लोग इन्हें पहचानते हैं और इनका हम सभी के लिए कुछ एक अर्थ है। परंतु हम में से बहुत से लोगों के लिए इन शब्दों का जो अर्थ है, भावार्थ है, हमारे लिए जो इनका अपने लिए अपने अनुसार जो उसका हम अर्थ निकालते हैं, समझ निकालते हैं, वो हमें ऐसा नहीं था कि बचपन से हमारे साथ थी, बल्कि वो हमने समय के साथ ग्रहण की। और ये जो धर्म वंदना की एक का रिचुअल है, जो हम सब सामूहिक रूप से इसकी धर्म वंदना करते हैं, इन शब्दों को साथ गाते हैं, तो ये भले ही एक रीति के रूप में थोड़ा असहज सा लगे, लेकिन समय के साथ इसमें जो निहित बातें हैं, जो शिक्षा है, वो धीरे धीरे हमारे मन में उतरने लगती है और अपनी जड़ें बनाने लगती है। और समय के साथ हम इन शब्दों के साथ हमें काफ़ी लाभ भी होने लगता है, क्योंकि हम सही समय पे कई बार कोई शिक्षा याद आ जाती है और उस परिस्थिति में हमारे लिए सहायक हो जाती है। और उसके साथ ही जैसे जैसे ये जड़ें लेने लगती है, हमारे लिए सहायक होने लगती है, तो हम इसमें हमारा श्रद्धा भाव अपने आप ही इन धर्म का जो सत्य है, धर्म का सत्य जो इन शब्दों से में बताया गया है, उसमें हमारी श्रद्धा बढ़ती चली जाती है। अजान हमें बार बार प्रोत्साहित करती हैं वर्तमान में आने के लिए और वर्तमान में ही अपनी सजगता और निवास बनाए रहने के लिए। उन्होंने कहा अबाइड इन प्रेजेंट मोमेंट अवेयरनेस। सुबह के समय जब ये सेशन चल रहा था तो बिजली चली गई थी, तो हम में से कुछ लोगों का ध्यान उस तरफ चला भी गया होगा कि अरे बिजली चली गई है, अब साउंड सिस्टम वीडियो सिस्टम नहीं चलेगा। तो एक तो तरीका ये हो सकता है कि व्यक्ति उसमें चिंता करने लगे कि अरे जो आज के लिए योजना की गई थी कि इस तरीके से सेशन होगा और सारी तकनीक जो है, टेक्नोलॉजी जो है, ठीक से काम करेगी, अब वो काम नहीं कर रही है, तो हम उससे बहुत व्यथित हो सकते हैं, या फिर हम ये स्वीकार कर सकते हैं कि हाँ इस समय का तो यही सत्य है। और जो हमारी यदि चिंता प्रतिक्रिया जागी भी है तो उसके प्रति भी सजग हो सकते हैं, दृष्टा भाव ला सकते हैं। देखा जाए तो यहाँ बैठे हुए चाहे बिजली हो या नहीं हो, देखा जाए तो कोई वैसे कोई चिंता या परेशानी की बात नहीं है, क्योंकि कम से कम कक्ष में जो लोग मौजूद हैं वो उस समय जो धर्म सुन रहे हैं और एक साथ उस पर मनन भी कर रहे हैं, तो ये सब इसी क्षण में वर्तमान में ही तो हो रहा है, यहाँ और इस क्षण में हो रहा है। भगवान की शिक्षा को वैसे भी हम मन से सुनते हैं, लिसनिंग विद द हार्ट, तो और शब्द हमारे वही उतरते हैं जिसके लिए हम उस समय उस क्षण में तैयार होते हैं। तो यदि आपको ये चिंता भी है कि मैं बाद में इनको सुन पाऊंगा कि नहीं, क्योंकि रिकॉर्डिंग हो रही है या नहीं, या जो अभी कहा जा रहा है वो सब मुझे याद नहीं रह रहा है, तो सच तो यह है कि इस चिंता की भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो हमारे लिए इस समय आज की परिस्थिति में आपके जीवन में जो इस समय की कोई घटनाएं चल रही हैं, जो आपके लिए ज़्यादा एक तरीके से सचेत अवस्था में जो घटनाएं चल रही हैं, इस समय के लिए आपको उससे जुड़ी जो शिक्षा है वो ही उतनी सुनाई देती है, उतनी रजिस्टर होती है, बाकी बातें हम हर चीज़ तो याद रख भी नहीं पाते। भगवान की शिक्षा जो धर्म वंदना में है वो हमारा मानव अस्तित्व की जो सच्चाई है उसकी तरफ सीधे सीधे उसकी जो सच्चाई है उसको हमें दर्शाती है, और इस बात को भी दर्शाती है कि हम सभी में मुक्ति के लिए क्षमता है। हम सभी में जो बात एक समान बात है वो ये है कि हम सभी दुख से बंधे हुए हैं और दुख के कारण ही हम व्यथित होते हैं। तो हम इस बात पे
से व्यतीत हो सकते हैं कि हम अपनी जो इच्छाएं हैं, कामनाएं हैं, उनके दास हैं और हम उन चीज़ों पे अपना चिपकाव पैदा कर लेते हैं जो हमें प्रिय लगती है, जो अप्रिय लगती है उससे दूर होना चाहते हैं, दुख से दुख दौरमनस से ये सब जो हैं हमारे हमारे चित्त में दुख का कारण बनते हैं, और जो प्रिय है उसका साथ ना मिलना, अप्रिय का साथ मिलना, ये सभी हमारे दुख के कारण ही हम जानते हुए धर्म वंदना में ये लाइन्स आती हैं। तो हम समय समय पे अपने आप को एक कैदी की तरह पाते हैं जो इस वजह से जकड़ा हुआ है क्योंकि वो चीज़ों को वैसा बनाए रखना चाहता है जैसा वो चाहता है। और वो चीज़ें क्या हैं? वो है हमारे शरीर, हमारी चित्त और हमारी जीवन की परिस्थितियाँ। लेकिन सच्चाई ये है, प्रकृति की सच्चाई तो यही है कि अनित्यता है, वो सत्य है और वो होने ही वाला है। हमारे शरीर, हमारा चित्त और हमारी जो परिस्थितियाँ हैं वो सब निरंतर बदलाव की स्थिति में हैं। तो हम इन पे चिपकाव बना के रखेंगे तो ये हमें दुख देने ही वाली हैं। इस प्रकार से जब हम भगवान की शिक्षा पे धम्म विचय करते हैं, मनन करते हैं, अन्वेषण करते हैं, तो हमें समझ में आने लगता है कि जिस प्रकार ये दुख है तो उससे दुख से मुक्ति का मार्ग है। और फिर ये जो वंदना में हमने बोलते हैं कि अटेंटिवली वी फॉलो द पाथ ऑफ द ब्लेसेड वन, यानी हम भगवान की शिक्षा का पूर्ण अपनी निष्ठा के साथ पालन करते हैं ताकि हम हर प्रकार के दुख से बाहर निकल सकें। तो ये करने के लिए हमें अपनी हर व्यक्ति के लिए साधना अलग होगी और वो साधना वहीं से शुरू होगी जहाँ पे आपकी इस समय की स्थिति है, आप साधना के किस चरण पे हैं, समझ के किस चरण पे हैं, प्रज्ञा के किस चरण पे हैं, वहीं से आपकी साधना की शुरुआत होगी। और जो भी आपकी इस समय की वर्तमान सच्चाई है उस पर हम जो भगवान की शिक्षा है उसका शिक्षा के माध्यम से अपनी वर्तमान की सच्चाइयों को निरीक्षण करें, उनका और उन अनुभवों को शिक्षा के धरातल पर समझें, ये सीखें कि कैसे हम अपने आप को सजगता में बनाए रखें, सती कन्या में बनाए रखें, और बजाय इसके कि हम पूर्व में क्या क्या चीज़ हमें अच्छी लगती थी या पूर्व में कैसा होना चाहिए था, पास्ट कैसा होना चाहिए था, या फिर ये सोचने कि भविष्य में आने वाले कौन से सुख होंगे, इन सब को छोड़ के जो वर्तमान की सच्चाई है उसी को स्वीकार करें और उसी में ठहराव बनाएं। इस प्रकार प्रयास करते करते धीरे धीरे हम अपने चित्त को रिकंडीशन करने लगेंगे, यानी उसकी दोबारा प्रोग्रामिंग या उसके अंदर उसकी जो आदत है भूत भविष्य में रहने की उससे उसे लाकर वर्तमान में ठहरा पाएंगे। तो एक तरीका कहने का ये हो सकता है कि ये जैसे तो हमारा जो फोकस है, हमारी जो चेष्टाएं हैं उसमें एक छोटा सा बदलाव है, लेकिन एक तरीका देखने का ये भी है कि ये वास्तव में एक बहुत बड़ा बदलाव है। इस तरीके से वर्तमान में रह पाना बजाय भूत भविष्य के, इसे छोटा बदलाव कह सकते हैं, बहुत बड़ा बदलाव कह सकते हैं, क्योंकि ये हमें किस तरफ ले जा रहा है? ये ले जा रहा है हमें वर्तमान में शरण लेने की ओर, और संतुष्टि वर्तमान क्षण में ही महसूस करने की ओर, बजाय किसी ऐसी चीज़ के जो इस समय हमारे सामने उपलब्ध नहीं है। तो इस प्रकार हम सम्यक वाणी, सम्यक कर्म और सम्यक विचारों के लिए अपना एक की बुनियाद तैयार करते हैं, बजाय इसके कि हम भय, तृष्णाओं और द्वेष से अपने चित्त को, अपने आप को दूषित करते रहें। ये जो चीज़ें हैं, सम्यक वाणी, सम्यक कर्म और सम्यक विचार, ये या सम्यक संकल्प भी कह सकते हैं, ये इनका जो जड़ है या इनके जो मूल में है वो है किसी भी प्रकार की ग्रीड का नहीं होना, लोभ दोष और द्वेष का नहीं होना, और शांति की स्थिति से इन सब की उपज होती है।
ये सब करना आसान भी नहीं है, और वो इसलिए क्योंकि जब हम बहुत ही अपने विचारों में उलझे हुए होते हैं, और ऐसे विचारों में जिनसे हमें बहुत चिपकाव हो गया है, तो वो चिपकाव बहुत ही गहरे हो सकते हैं। तो फिर ऐसे में हमें अनेक प्रकार के प्रयोग करने होते हैं। भगवान ने बहुत ही सारे हमको कुशल उपाय बताए हैं, तो समय परिस्थिति के अनुसार हम अलग अलग उपायों को का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे अजान ने इतने दिनों से बता रही हैं और वापस हमारा ध्यान दिलाया कि चाहे आप अपने शरीर पर अपना ध्यान ले आइए, या श्वास पर ले आइए, या फिर सॉफ्ट फेस प्रैक्टिस जो उन्होंने बताया था कि हम जो चेहरे पे तनाव है और माथे पे जो तनाव है उसको थोड़ा ढीला कर लें, उसको लूज कर दें चेहरे को। जो भी कोई अप्रियता महसूस हो रही है, दुखद वेदनाएं हो रही हैं, तो उनको पहचाने। जो दुखद वेदना हो रही है उसको बदलने का प्रयास करने की बजाय उसके साथ रहें, और उसको देखें कि उसका जो बदलाव है उस तक को देखने का हम का पेशेंस बनाए रखें। और ये हमें पता चल ही जाएगा कि वेदना अनिच्य है, उसी प्रकार जैसे रूप अनिच्य है, संज्ञा विज्ञान और संस्कार अनित्य हैं। और जब ये बात हम अनित्यता की कर रहे थे, तब हमने देखा भी था कि एक प्रैक्टिकल लेवल पे उस समय बिजली वापस आ गई थी, तो ये भी एक बदलाव ही था जो हमारे बाहरी जीवन में चल रहा था। जब हम बहुत ही दुख में फंसे हुए होते हैं तो हम ऑटोमेटिक रिएक्शन हो जाता है, यानी कि प्रतिक्रियाएं अपने आप होने लगती है, क्योंकि हम सोच समझ के कदम नहीं उठा पाते। और उस प्रतिक्रिया में हम यही चाहते हैं कि जो भी कुछ हो रहा है, या तो उससे छुटकारा मिल जाए या उसको बदल दें। तो जब हम थोड़ा ध्यान करके देखेंगे, प्रज्ञा से, प्रज्ञापूर्ण इस बात को, इस द्वंद को देखेंगे, तो देखेंगे कि ये वास्तव में इसका कोई सार नहीं है, इस द्वंद का। और समय के साथ धीरे धीरे हमारा जो भाव है धर्म में जीने का, यानी कि हैबिचुअल अबाइडिंग इन धम्मा, वो बढ़ते चले जाएगा। ये जो हैबिचुअल अबाइडिंग इन धम्मा है, यानी धर्म में, धर्म के अनुरूप जीने की जो स्थिति है, वो अपने आप में एक, वो भी एक बदलाव ही है। वो समय के साथ धीरे धीरे उसमें बहाव की तरह धीरे धीरे वो बढ़ते जाता है। और ये एक ऐसी क्रिया है जो हमें संतुलन की स्थिति के अंदर लेके आती है। जैसा कि वर्तमान में हो रहा, उसके साथ हम समता में रह पाते हैं। जब हम अपनी इस क्षमता को पुष्ट करते हैं कि संस्कृत चीजों को वैसा ही देख पाएं जैसा कि वो वर्तमान में है, ऐसे नहीं कि ये मेरा है या मैं हूं, जैसे मुझे मेरा जीवन बदलना है, मुझे इस मेरे गुस्से से, मेरे भय से, मेरी कंफ्यूजन से मुक्ति चाहिए, ये सब करने के बजाय हम उसमें से मैं भाव निकाल देते हैं, अहम भाव निकाल देते हैं, तो वो डीपर्सनलाइज हो जाता है। यानी कि ये कहने का मतलब हुआ कि हमने गुस्से को सिर्फ गुस्से, क्रोध है तो क्रोध है, ये नहीं कि मेरा क्रोध है, सिर्फ एक क्रोध की उस समय चेतसिक है हमारे चित्त के अंदर, या क्रोध की प्रवृत्ति जागी है, क्रोध से संबंधित जो वेदनाएं हैं वो जागी है, लेकिन उसको ये कहना कि ये मैं हूँ या मेरा है, ऐसा नहीं करना है। तो जब हम इस प्रकार कर पाएंगे, इसे अनत्ता भाव से देख पाएंगे, तो अपने आप ही उसकी जो ताकत है वो कम हो जाती है। मान लीजिए कि भय जागा, तो ये देखा कि अच्छा, ये भय है, और भय की वेदनाएं ऐसी होती है, भय जब जागता है तो ऐसा महसूस होता है, उसका चित्त पे क्या असर हो रहा है ये देखा, और धीरे धीरे इसमें कैसे बदलाव हो रहा है ये देखा, और ये भी देखा कि कैसे हम जो भय की स्थिति है उसमें भी स्थिर हो सकते हैं। तो ये तभी होगा जब हम ये सब अनत्ता भाव से देख रहे हैं। तो इसलिए ये सबको कहते हुए अजान ने कहा अंत में कि अब आप शांत रूप से बैठिए, और इस समय वर्तमान क्षण में अपने आप को स्थापित करके इसी को एंजॉय कीजिए। अपने श्वास पे ध्यान दीजिए, वर्तमान के क्षण में आपको जैसा भी महसूस हो रहा है उस पे ध्यान दीजिए। कोई भी ऐसे विचार जो आपको भूत या भविष्य में लेके जा रहे हैं, उनको पहचानिए, और
वापस इसी क्षण में आ जाइए, जैसे कि इस समय श्वास है, जैसे कि इस समय शरीर की अवस्था है, उसको जैसा है वैसा ही जानिए।